بيدول حرمينو حرمه وضم حسينو حرمه وضم أبا الفضل بيدول حرمينو حرمه وضم حسينو حرمه وضم أبا الفضل مجدول حسينا مجدول أبا الفضل مجدول حسينا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ ثُمَّ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى سَيِّدِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ خَاتَمَ النَّبِيِّينَ حَبِيبِ إِلَهِ الْعَالَمِينَ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا بِالْقَاسِمِ مُحَمَّدٍ وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين الميامين المكرمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا صدق الله العلي العظيم عزیزان محترم وازاداران امام مظلوم علیہ الصلاۃ والسلام جس موضوع کے تحت ہماری ان مجالس عزا کا سفر جاری رہا وہ موضوع ہے قرآن مجید میں جنت کی چابیاں، جس کے ذیل میں ہم نے گزشتہ مجالس عزا میں یا یوں کہوں عشرۂ اولائے ماہ محرم الحرام میں ہم نے کن ان صفات اور ان خصوصیات کا ذکر کیا جن کے ذریعے سے انسان جنت میں داخل ہونے کا حقدار بنتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جب بہتر مقام، بہتر جگہ اور بلندی کا تصور انسان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے تو وہ انسان بھی اپنے آپ کو اس دنیا میں بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ جتنا انسان کا ذہن، جتنی انسان کی سوچ بلند ہوگی اور بہتر ہوگی، اتنے ہی انسان کا عمل اور انسان کی زندگی بہتر ہوتی ہے۔ فکر کے سائے میں عمل ناپا جاتا ہے، فکر کے سائے میں انسان کے عمل کی قیمت لگائی جاتی ہے، جس کی طرف ہمارے اور آپ کے پہلے امام امام علی علیہ الصلاۃ والسلام نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں، قیمت و کل امرئ ما یحسنو، ہر انسان کی قدر و قیمت، ہر انسان کی ویلیو اس کے کام سے، اس کی سوچ سے اور اس کے اعمال سے لگائی جاتی ہے۔ جیسے اس کا کام ہوگا، جیسی اس کی سوچ ہوگی، جیسے اس کا عمل ہوگا، اتنی ہی اس کی قیمت ہوتی ہے۔ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد سید رضی مرحوم نے اس حدیث کے حاشیے میں لکھا ہے کہ مولا کائنات کا یہ کلام انسان کی عظمت کو، انسان کی بلندی کو سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ انسان یا کام سے پہچانا جاتا ہے، یا کلام سے پہچانا جاتا ہے، یا کتاب سے پہچانا جاتا ہے۔
इसलिए कहा जाता है कि अगर अपना ज़िक्र बाकी रखना चाहते हो, अपना तस्किरा बाकी रखना चाहते हो, या ऐसा काम करके जाओ कि लोग याद रखें, या ऐसा मैसेज देकर जाओ कि लोग याद रखें, या ऐसी किताब लिखकर जाओ कि लोग याद रखें। इसलिए कि इंसान नाम से पहचाना नहीं जाएगा, कोई ना कोई कीमत और कोई ना कोई काम इंसान इस दुनिया में छोड़ कर जाए। तो हर इंसान की कीमत उसके काम से, उसके आमाल से होती है। जितना अमल अच्छा होगा, जितना काम अच्छा होगा, जितनी सोच अच्छी होगी, उतनी ही इंसान की कीमत लगाई जाती है। हम जो तसव्वुर करते हैं जन्नत में जाने का, यह ख्याल करते हैं, यह हकीकत, उसकी तरफ कदम आगे बढ़ाते हैं, चूँकि एक आला तसव्वुर है, एक आला ख्याल है कि हमें वहाँ जाकर रहना है जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने अनबिया के लिए जगह दी है, औसिया के लिए वायदा किया है, अइमा के लिए वायदा किया है। तो ज़ाहिर सी बात है, इंसान वहाँ जाने से पहले अपने आप को तैयार करता है, अपने आप को प्रिपेयर करता है। तो कई आयतों के ज़ैल में हमने कई सिफात को आपकी खिदमत में पेश किया, जिसमें ईमान और अमल साले है, नेकियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है, सब्र है, सच्चाई है, हिजरत है, अल्लाह की बारगाह में तिजारत है, एहसान है, और नेकियों में सबकत लेना है। ये वो सिफात हैं जो इंसान की अपनी ज़िंदगी में उसके काम आते हैं। तो कई चाबियां हमारे हाथ में हैं बनवान कीस टू हेवन। इंशाल्लाह उन चाबियों को महफूज रखिएगा, और वो चाबियां इस दुनिया में काम आएंगे सआदत के दरवाज़ों को खोलने के लिए, और उस दुनिया में काम आएंगी कि इंसान जन्नत के दरवाज़ों को खोल सकता है। तो ये इस अशरे की आखिरी मजलिस है, तो मैं उसी एक और चाबी की तरफ इशारा करना चाहता हूँ मुख्तसर से वक्त में, कि परवरदिगार आलम जहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला ने ईमान का ज़िक्र किया है, सब्र का ज़िक्र किया है, सच्चाई का तस्किरा किया है, वहीं पर अल्लाह तबारक व ताला ने इस सूरह मरियम की आयत मुबारका में एक ऐसी खसूसियत की तरफ इशारा किया है जो आम तौर पर हम नमाज जुमा में या जुमा के दिन या अगदो निकाह के मौके पर दूल्हा और दुल्हन के लिए सिफारिशात में उस लफ्ज़ को बार बार दोहराते हैं, वो है तक्वा इलाही। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, तिलकल जन्नतुल लती नूरतु मिन इबादिना मन काना तकिया। ये जो जन्नत हमने सजा के रखी है, ये जन्नत जो हमने डेकोरेट किया है, इस जन्नत को, ये जन्नत मीरास में मिलेगी हमारे उन बंदों को जो बंदे दर हकीकत दुनिया में परहेजगार रहे, जिन्होंने अपने दामन को गुनाहों से, खताओं से, गुमराही से बचाया हो। ईमान पर रहना आसान है, सब्र के साथ ज़िंदगी गुजारना भी आसान है, सच्चाई के दायरे में रहना भी आसान है। सबसे बड़ा मरहला इंसान की ज़िंदगी के लिए ये है कि इंसान अपने दामन को खताओं से बचाए, अपने दामन को गुनाहों से बचाए। इसलिए कि जन्नत नेकूकारों का घर है, जन्नत पाकीज़ा लोगों का घर है, उसमें वही दाखिल हो सकता है जो पाको पाकीज़ा हो और जो परहेजगार हो। जितना गुनाह से बचते चले जाओगे, उतना ही इंसान जन्नत का हकदार बन जाता है। इस आय करीमा में इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे तीन स्टेजेस में आप हज़रात के दरमियान में गुफ्तगू करें। पहला स्टेज ये कि आज की दुनिया सवाल करती है कि कौन बेहतर है, क्रिटेरिया क्या है बेहतर होने के लिए, एक बेटर पर्सनालिटी बनाने के लिए कुरान क्या क्रिटेरिया पेश करता है। एक दो, कानून की पाबंदी का हमारी ज़िंदगी में क्या फ़ायदा है, क्यों इंसान कानून का पाबंद हो, क्यों कानून पर अमल करें। और तीसरे ये कि तकवा का अदना सा या आला तरीन फ़ायदा क्या है, जिसे हम तकवा हासिल करने के बाद इस दुनिया में वो फ़ायदा हमें नसीब होता है। पहला मरहला ये कि इस गुफ्तगू में कि क्रिटेरिया क्या है, कौन बेहतर है आज की दुनिया में। मैं बेहतर हूँ, मेरा कबीला बेहतर है, मेरा ख़ानदान बेहतर है, मैं जिस शहर में रहता हूँ वह शहर बेहतर है, मैं जिस मुल्क में रहता हूँ वह मुल्क बेहतर है। इंसान इसी की तलाश में, इसी की कोशिश में रहता है, अच्छी बात है, उसको इस्लाम मना नहीं करता। अगर इंसान इस कोशिश में लगा रहे कि मैं प्रूफ करूँ कि मैं सबसे बेहतर हूँ, या मैं कबीला अपने कबीले वालों के साथ ऐसे काम करूँ कि दुनिया मुझे बेहतर इंसान की सूरत में देखे, बेहतर पर्सनालिटी की सूरत में देखे, इसके ख्वाहिशात को इस परवरदिगार आलम
नहीं दबाता कि तुम ख्वाहिश को ख़त्म कर दो। इंसान के अंदर है यह तमन्ना कि लोग मुझे बेहतर कहें, लेकिन बेहतर बनने का क्रिटेरिया क्या है? कभी इंसान ऐसी चीज़ों का सहारा लेता है कि वो बेहतर बनने के लिए परवरदिगार आलम कहता है यह सहारा तुम्हें काम नहीं आएगा और ये आसरा तुम्हें काम नहीं, इसके ज़रिए से तुम बेहतर नहीं बन सकते हो। वो बेहतर इंसानों ने किन चीज़ों का सहारा लिया? आमतौर से कुरान मजीद ने इशारा किया, एक सहारा जो इंसान लिया है वो कबीले का, एक सहारा जो कुरान मजीद इशारा कर रहा है वो ख़ानदानों का सहारा, कबीले का सहारा। लोग चाहने वाले मेरे इतने हैं, मुझे पसंद करने वाले इतने हैं, तो लिहाजा मैं सबसे बेहतर हूँ। लोगों की चाहत को इंसान क्रिटेरिया बनाता है अपने बेहतर बनाने के लिए, क्योंकि मुझे लोग ज़्यादा चाहते हैं, नंबर ज़्यादा चाहने वालों का मेरे पास ज़्यादा है, या आज की इस्तेलाह में कह दूँ तो उस बात आप तक पहुँच जाएगी, हो मेरे वोट सबसे ज़्यादा है तो मैं सबसे बेहतर हूँ। तो इंसान कभी कभार क्रिटेरिया लोगों के पसंद को करार देता है, वो कैसे लोग हैं। तो कुरान कहता है हाँ, इंसान मसाइल को हल करने के लिए अच्छी चीज़ है, लेकिन कुरान कहता है ये क्रिटेरिया नहीं है तुम्हारे लिए कि तुम उसको एक मेयार बनाओ अपने बेहतर बनाने के लिए। सूरह तकासुर में अल्लाह तबारक व तआला कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। अरबों में दो ग्रोह ने फ़ख्र किया कि हम अच्छे हैं, हम बेहतर हैं, हमारा कबीला अच्छा, हमारा ख़ानदान अच्छा। तो उन्होंने कहा चलो किसके कबीले के कितने लोग ज़्यादा हैं, गिनते हैं लोगों को, काउंट करते हैं। दो कबीले वालों ने काउंट करना शुरू किया और दोनों के बराबर निकले, दोनों के अफराद या वोटिंग वोट्स जो बराबर निकले। तो क्या करता है इंसान, जहाँ भी मेरे अजीज़ों नतीजा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जहाँ भी इख्तलाफात होते हैं, जहाँ भी लोगों में जुदाइयाँ होती हैं, जहाँ भी लोगों में दूरियाँ होती हैं या होने का ज़र्रा बराबर खदशा पैदा होता है, वह दरमियान में दाखिल होने वाले का नाम है शैतान। वो आता है उन दूरियों को और बढ़ा देता है और बढ़ा देता है। शैतान का काम ही तेल डालना है आग में, जहाँ भी आग नज़र आती है, क्योंकि वो आग से पैदा हुआ, वो आग से दूर रह नहीं सकता है, वो फौरन आगे बढ़ता है, उसमें तेल डाल देता है ताकि दो में जुदाई और बढ़ जाए। दो कबीले वालों ने जंग की, दोनों कबीले वालों ने काउंट करना शुरू किया। शैतान ने कहा भी जिंदा को लोगों ने तुमने काउंट कर लिया तो चलो मुर्दों को भी काउंट कर लेते हैं, किसके मुर्दे ज़्यादा हैं और किसके मुर्दे कम हैं। लोगों ने कब्रिस्तान का रुख किया। किसी कमेंटेटर ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा है, अगर इंसान इख्तलाफात का शिकार हो जाए तो शैतान इंसान को जीते जी कब्रिस्तान के हवाले कर देता है। सलावात पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद। बात पैगाम पहुंचा कि नहीं पहुंचा? जीते जी कब्रिस्तान में, चलो कब्रिस्तान में जितने मुर्दे हैं काउंट करते हैं, किसका किसके मुर्दे ज़्यादा वो अच्छा इंसान, वो कबीला अच्छा, किसके मुर्दे कम वो कबीला अच्छा नहीं है। अल्लामा इकबाल ने कहा ये जमहूरियत का निज़ाम भी कुछ इसी तरह से है, ये सेकुलरिज्म का जो निज़ाम है, ये डेमोक्रेटिक जो निज़ाम है, अच्छा है मुल्क चलाने के लिए, शहर चलाने के लिए एक सोल्यूशन है, लेकिन एक रियलिटी नहीं है, एक हकीकत नहीं है। क्यों अल्लामा इकबाल क्यों कहते हैं हकीकत नहीं है? इसलिए कि जहाँ सेकुलर सिस्टम होता है उस सिस्टम में लोगों को गिना जाता है, तोला नहीं जाता, लोगों को काउंट किया जाता है, वेव नहीं किया जाता है। हो काउंटिंग से मसला हल नहीं होता। देखो सात लोग हैं तो लोग कैसे सात हैं? इमाम हसन ने मुजतबा को मुआविया ने ख़त लिखा और ख़त लिखने के बाद कहा कि मेरे पास कितने लोग हैं, तुम्हारे पास कितने लोग हैं? इमाम हसन ने मुजतबा ने फरमाया कि कितने लोग हैं ये सवाल मत करो, बल्कि ये सवाल करो कैसे लोग हैं। कितने लोगों के क्या मतलब है, कैसे लोग हैं? अगर कैसे लोगों का मेयार आ जाए तो क्रिटेरिया खुद ब खुद बनता चला जाएगा। सलावात पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। करबला में 72 थे, कल भी भारी थे, आज भी भारी हैं, पूरी कायनात पर भारी है, 72 हैं, भारी हैं। ना एज देखो, ना काउंटिंग आदत देखो, देखो कैसे लोग हैं और वो कैसा इंसान है, उसके अखलाक क्या हैं। तो परवरदिगार आलम के तो कुरान मजीद में उन्होंने गिनने लगे, ज़ुरतुमुल मकाबिर मकबरों का ज़ियारत करने लगे जीते जी। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला कहता है इसी सूरह में तुम बहुत जल्द जान जाओगे तुम्हारे लिए कब्र में कौन सी चीज़ काम आएगी, फिर जान जाओगे कब्र में कौन सी चीज़ काम आएगी। वहाँ यह नहीं कि कितना लाए हो वहाँ पर, कैसे अमल तुम लाए, मुमकिन है एक अमल इंसान के पास ऐसा हो जो फरिश्तों के सामने रखने के इंसान काबिल हो जाए।
फरिश्तों के सामने पेश कर दे, मुमकिन है एक अमल इंसान को नजात की राह दिखा सकता है। वो एक क्रिटेरिया बने कि इंसान कैसा, इंसान गिनने के बजाय तोलने की तरफ तवज्जो करे, जिसकी तरफ पैगंबर इस्लाम ने मौलाए कायनात से इशारा करते हुए फरमाया कि या अली, एक ज़माना ऐसा आने वाला है कि लोग आमाल को तोलने के बजाय, पाक करने के बजाय आमाल को गिनने लगेंगे। तुम अपने आप को ले जाना, आमाल को गिनने के बजाय आमाल को तोलने लगना। सिंसियरिटी के साए में ले आओ, एक ज़रबत अगर सिंसियरिटी के साथ जंग के मैदान में चल जाए तो एक ज़रबत सकलैन की इबादत पर भारी हो सके। एक ज़रबत सकलैन की इबादत से भारी हो सकती है। एक ज़रबत है, मैं तो हमेशा यही सोचता हूँ ज़रबत और इबादत में क्या कनेक्शन है, वो बेशऊर है, ये बाशऊर है। ज़रबत में कोई शऊर नहीं है, इबादत में शऊर है। वो इस शऊर में, बेशऊर में और बाशऊर क्या इख्तलाक है, क्या इश्तराक है दोनों में, क्या कंपैरिजन है? अजब नहीं, पैगंबर इस्लाम जवाब दे, तुम्हें नहीं मालूम? हम ये नहीं देख रहे हैं ज़रबत है या सजदा है, ज़रबत है या इबादत, ये देख रहे हैं कि उस ज़रबत के पीछे वो जो सिंसियरिटी है उसकी कीमत क्या है। उसकी वो कीमत, वो कीमती चीज़ है। अगर वो आ जाए इंसान का अमल खुद ब खुद बुलंद होता चला जाएगा। एक क्रिटेरिया इंसान ने बनाया कबीले को, ख़ानदान को, परवरदिगार कहता है नहीं। दूसरा क्रिटेरिया बनाया इंसान ने माल को, दौलत को, इसको भी इंसान क्रिटेरिया बनाता है कि मेरे पास पैसा है तो मैं ख़रीद लूँगा फरिश्तों को भी, मैं ख़रीद लूँगा नकीर व मुनकिर को भी। असली बात, किसी बुजुर्ग ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा है, भाई जब तक जीते जी है कुछ खर्च करके चले जाओ, वरना कैरी तो नहीं कर सकता आदमी। इसलिए उसने खूबसूरत जुमला कहा, ना कफन में जेब है ना कब्र में अलमारी, ना कफन में जेब है ना कब्र में अलमारी। तुम कैरी भी नहीं कर सकते, कहाँ से खर्च करो, किसको खरीदोगे? वही चीज़ ले जाओ जो तुम ले जा सकते हो। कामयाब इंसान है जो कैरी कर सके, जो ले जा सकते हो। ले क्या चीज़ ले जा सकते हैं? ना माल ले जा सकते, ना दौलत ले जा सकते, ना ज़मीनात ले जा सकते। इंसान ले जा सकता है तो अपना अमल ले जा सकता है। सूरह हुमदा में परवरदिगार आलम ने इशारा किया, क्रिटेरिया चाहिए बरतरी का। कुछ लोग माल को समझते हैं, गुरूर आ जाता है। यह सब अन्न मालहु अखलदा, माल कमाना बुरा नहीं है। अगर इंसान की सोच बुरी है, वो ये सोचता है कि पैसा मुझे बचा लेगा, कब्र में भी बचा लेगा, हश्र के मैदान में भी बचा लेगा। ना कब्र में बचाएगा पैसा, ना दौलत, ना इंसान के हश्र में बचाएगा। हाँ, उसको कन्वर्ट कर दो, जैसे करेंसी को कन्वर्ट करना पड़ेगा। हर जगह एक करेंसी नहीं चलती, दुनिया की करेंसी को कन्वर्ट करो, सवाब में कब्र में भी काम आएगा, हश्र में भी काम आएगा। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कुछ लोग कहते हैं हमारे पास अक्सरो मालन व अक्सरो वलादा। कुछ लोग होते हैं अपने आप को समझते हैं कि हमारे पास बच्चे ज़्यादा हैं और बच्चे हमारे काम आ जाएंगे। कहाँ से काम आएंगे अभी बच्चे? खुद इंसान अपनी ज़िंदगी में इबादत ना करे, बच्चों पे भरोसा करे, चांसेस 50-50 है। हो सकता है वो कुछ करेंगे, हो सकता है कुछ नहीं करेंगे। जहाँ चांसेस 50-50 होते हैं वहाँ आदमी इन्वेस्ट नहीं करता है। जितना काम कर सकते हो तो अपनी ज़िंदगी में खुद कर लो। न क्रिटेरिया ख़ानदान है, बस मैं अपनी मंजिल को आ रहा हूँ, न क्रिटेरिया ख़ानदान है फजीलत का, बरतरी का, हु इज़ द बेस्ट, हु इज़ बेटर। न क्रिटेरिया पैसा है, दौलत है, ना हुकूमत है, ना बच्चे, कोई नहीं है। कुरान कहता है एक ही क्रिटेरिया है, उसको अपना लो, तुम जहाँ भी रहोगे बेहतर बनकर रहोगे, दुनिया में भी आखिरत में भी। परवरदिगार वो क्रिटेरिया क्या है? आवाज़ कुदरत आएगी, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहे अत्ताकुम, तुम में सबसे बेहतर वो है जो सबसे ज्यादा बेहतर हो, बरतर वो है जो बेहतर हो। अगर तक्वाए इलाही है, परहेजगारी है, ये परहेजगारी इंसान को बुलंदी आता। तुम जहां भी रहो, जिस मुआशरे में भी रहो, तुम्हारा नाम बुलंद रहेगा, तुम्हारा काम बुलंद रहेगा। जिन लोगों ने भी अपने आप को पाकीज़ा करने की कोशिश की, वो लोग कामयाब हो गए। मुमकिन है लोग उनको ना पहचान पाए, समाज में रहते हैं, कम्युनिटी में रहते हैं लोग, मुमकिन है उनको आइडेंटिफाई ना कर पाए, उनको शनाख्त ना कर पाए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कहता है घबराओ नहीं, मैं अपने वली को, अपने ख़ास बंदे को, ऐसे परहेजगारों को लोगों के दरमियान में छुपा के रख देता हूँ। मुमकिन है छुपा, गुमनाम हो इंसान, लेकिन क़यामत के दिन जितनी शोहरत उसे मिलेगी, जितना नाम उसे मिलेगा, किसी और को उतना नाम नहीं मिलेगा।
ये क्राइटेरिया ये कि परवरदिगार आलम ने बताया तक्वा क्राइटेरिया है। इसलिए हमारे मेरे अजीजों कुरान किताब मुत्तकीन है, हुदन लिल मुत्तकीन किताब है मुत्तकीन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस इमाम को मानते हैं उसका एक अजीम टाइटल ये है कि वो इमामुल मुत्तकीन है। सलावत पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये क्राइटेरिया हो गया। इसी तकवा के साए में एक दूसरा माना जो तकवा का है मेरे अजीजों वो है कानून की पाबंदी, जिसकी तरफ हमने गुज़श्ता मजालिस अज़ा में भी इशारा किया। इंसान अपने आप को कानून के दायरे में ले, तक़वा यानी क्या? कभी कभार हम इसको इबादत के दायरों में देखते हैं, सोचते हैं इबादत के सर्कल में इसकी बहस करते हैं। कभी रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना भी तक़वा है। जहाँ रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया जाता वहाँ परहेजगारी नहीं पाई जाती है, चाहे कानून दुनिया के हो या कानून आखिरत के हो, चाहे कानून मस्जिद के हो या बाजार के हो। बहुत एहतियात करना पड़ता है एक परहेजगार बनने के लिए। अगर मैं ट्रैफिक रूल्स को भी तोड़ रहा हूं तो इसका मतलब यह कि थोड़ा तकवा से मैं, मुश्किल होती है गुफ्तगू, थोड़ा अपने आप को दूर लेते चले जा रहा हूं। क्यों? इसलिए कि हमारे मराजे ने कहा है, हमारे फुकहा ने कहा है कि दर हकीकत लॉ ऑफ द लैंड का एहतराम भी, कवानीन की पाबंदी भी तकवा ही के दायरे में आती है। वो जो तौज़ील मसाइल में अहकाम है, अहकाम आधे तकवा के आधे गैर तकवा के नहीं है, सारे तकवा के हैं। जो फतवे आते हैं वो सारे इंसान की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। जितना इंसान पाबंदी करेगा उतना ही इंसान परहेजगार बनता चला जाएगा। हाँ, दुनिया के कानून सिर्फ इंसान के बदन के लिए है, इंसान के ज़ाहिर के लिए है, लेकिन तक़वा इलाही ज़ाहिर के लिए भी है, बातिन के लिए भी है। तक़वा इलाही इंसान के अंदर को भी कंट्रोल करता है। आज की दुनिया में जो कानून बनाए जाते हैं इंसान को कंट्रोल करने के लिए, क्राइम्स को रोकने के लिए, बड़े कारसाज होते हैं। इंसान कम से कम कानून से डर कर तो अपने आप को बचाता है। अगर कानून कोई ऐसा कानून बनाया जाए सख्त है, अगर ये काम करोगे तो तुम्हें सज़ा मिलेगी, पनिशमेंट मिलेगी, तुम जेल चले जाओगे, तो कम से कम कुछ लोग अपने आप को बचा लेते हैं। कानून का फ़ायदा तो इतना तो होता है जो नज़र आता है, लेकिन ये ज़ाहरी तौर पर बचते हैं। अगर इंसान मुमकिन है तुगयान करता है, इंसान आगे बढ़ जाता है, जरी हो जाता है, तन्हाई में मुमकिन है इंसान कानून तोड़ दे। अतः ना हमारे हदीसों में है कि परहेजगार वो जो मजमे में अपने आप को बचा लेता है। कौम का डर होता है, लोगों का डर होता है, खुलेआम इंसान गुनाह नहीं करता है, लेकिन सबसे अच्छा इंसान वो जिसकी तन्हाई अल्लाह के लिए हो। ने अकेला हो तो गुनाह ना करे। तो अकेले में इंसान अपने आप को दामन को बचाना बहुत मुश्किल है। दुनिया के कानून में अल्लाह के कानून में फ़र्क सिर्फ इतना है, दुनिया जाहिर को कंट्रोल करती है, तकवा इंसान की तन्हाई को भी कंट्रोल कर लेता है, इंसान के दिल को भी कंट्रोल कर लेता है। जब कोई नजर नहीं आता इंसान क्रॉस कर जाता है, नहीं कोई ना हो तो इंसान चलो एक आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन अगर तकवा हो कोई ना हो तब भी ना तो ना गुनाह नहीं होता सजदे होते हैं, ना तो ना गुनाह नहीं होता इंसान इबादत के लिए तैयार हो जाता है। वहां वो तकवा का असर है। इंसान के जाहिर से ज्यादा या जाहिर के साथ इंसान के बातिन की तरफ भी होता है। और दूसरा फर्क भी बता दूं, उसके बाद मैं नतीजे की तरफ आऊंगा। दुनिया के कानून में राबेता पहले है, आम तौर पर होता है, कनेक्शंस पहले होते हैं, लॉ बाद में आता है। या अल्लाह, पैगंबर इस्लाम के सामने एक शख्स को पकड़ कर लाया गया, या रसूल अल्लाह इसने चोरी की है। अब जो ही पकड़ के लाया गया उसके सारे कबीले वाले आ गए, कहा या रसूल अल्लाह ये हमारे कबीले का है, देख कर फैसला करना। या रसूल अल्लाह ये हमारा है, हमारे बड़े बड़े घरों का है, हमारे एक आदमी होगा, देख कर फैसला करना। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, बड़ा खूबसूरत जुमला है, मैं दोहराऊंगा नहीं जुमले को, पहुंच जाएंगे जुमले तक। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया अगर मेरे खास मेरा कोई रिश्तेदार भी अगर ये गुनाह करता तो उसको वही सज़ा मिलती जो दूसरों को हो रही। दुनिया वाले क्या कहते हैं, पहले कनेक्शन देखते हैं उसके बाद कानून आता है, उसके बाद ज़ाबेता, जैसे उर्दू में कहते हैं, या पहले राबेता फिर ज़ाबेता, पहले कनेक्शंस फिर लॉ फिर पनिशमेंट फिर रिवॉर्ड। लेकिन तकवा ये कहता है नहीं, पहले कानून और फिर उसके बाद कनेक्शंस। पहले कानून हो तो कानून की अगर हुकूमत हो जाए तो सारे मसाइल हल हो जाते हैं, क्योंकि आमतौर पर कानून की
हुकूमत नहीं होती है, हर जगह पर डिस्क्रिमिनेशंस नजर आते हैं, हर जगह पर कानून को तोड़ा जा रहा होता है, कानून को बदला जा रहा होता है अपने मफाद के लिए, अपने फायदे के लिए, तो लिहाजा दुनिया के कानून पर इंसान का भरोसा खत्म हो जाता है, भरोसा टूट जाता है। आज दुनिया के कानून अच्छे कानून बने, मैं नहीं कह रहा हूं सारे कानून दुनिया के बुरे हैं, अगर आप कानून का मुतालिया करेंगे, जो लोग कानून का मुतालिया करते हैं वो जानते हैं वो कानून बाज जगहों पर अच्छे कानून है, बहुत अच्छे कानून है, लेकिन एतमाद ट्रस्ट उन कानून पर इसलिए नहीं होता है कि जब इंप्लीमेंटेशन की बात आती है तो कानून में तरफदारी की बो आती है, कानून की बो नहीं आती है, वह यह नजर नहीं आता कि एक अमल करने वाला कौन है, पहले कानून को नहीं देखा जाता। जब मौलाए कायनात ने हुकूमतें बांटी, मौलाए कायनात ने विलायत तकसीम की, जब मौलाए कायनात ज़ाहिरी तौर पर मौलाए कायनात खलीफा बने, किसी को कूफे का वली बनाया, किसी को मिस्र का वली बनाया, किसी को दूसरे शहरों का वली बनाया, तो जुबैर जो मौलाए कायनात का रिश्तेदार था, जुबैर को मौलाए कायनात ने एक हुकूमत दी, ज़ाहिरन मिस्र के इजिप्ट की हुकूमत, ये तुम्हारे पढ़ा लिखा आदमी था, समझदार आदमी था, असहाब सहाबी था, तो मौलाए कायनात ने उसको ये परवाना दिया, जिसे कहते थे परवाना, एक लेटर जो था, अपॉइंटमेंट लेटर, ये जो भी कहिए आप, तो कहा ये तुम्हारे हाथ में, तुम इजिप्ट के वली वाली हो। उसने परवाना लिया और लेने के बाद देखेगा अगर इंसान के अंदर अंदर तकवा ना हो तो कभी कभार जबान बोल पड़ती है, उसके उसके अपने अगेंस्ट में बोल पड़ता है आदमी। उसने लिया परवाना, खुश हो गया, बड़ा खुश हो गया। खुश होने के बाद जो उसका जुमला देखेगा मेरे अजीजों, जुमला ये कि भरा मजमा है असहाब के दरमियान, उसने परवाना दिखाकर कहा अय अली तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने रिश्तेदारी का हक अदा कर दिया। पता नहीं बात पहुंची कि नहीं पहुंची, पहुंच गई, तुमने रिश्तेदारी का हक अदा कर दिया। अब ये जुमला मौलाए कायनात ने उसकी एबिलिटी को देखकर, उसके पोटेंशियल को देखकर, उसकी सलाहियत को देखकर मनसब दिया था, उसने उसको रिश्तेदारी में ले आया, और रिश्तेदारी में ले आता चुप हो जाता तभी मसला हल हो जाता। उसने भरे मजमे में कहा अली तुम्हारा शुक्रिया, तुमने रिश्तेदारी का हक अदा कर दिया। मौलाए कायनात ने परवाना लिया, अपॉइंटमेंट कैंसल। तू समझता है अली ओहदे रिश्तेदारी की बुनियाद पर बांटता है, तू समझता है अली जो ओहदे दे रहा है वो दोस्ती की बुनियाद पर है, मैंने तो तोला था तुझे, तू तो फिर गिनती की तरफ ले गया, मैंने तो तुझे तकवा के साए में भी देखना चाह रहा था, तो अपने आप को इतना गिरा दिया कि भरे मजमे में अली की तकसीम को, अली की अदालत को चैलेंज कर रहा है। अब तू वाली बनने के काबिल नहीं है, अब तू वहां हाकिम बनने के काबिल नहीं है, इसलिए कि पहले जाबेता है तकवा इलाही में और उसके बाद फिर राबेता है, पहले कानून बने और उसके बाद दूसरा इंसान कनेक्शंस को बाकी रखेगा। इसलिए कि अगर कानून पर अमल ना हो कोई भी इंसान हो तो वो फिर तकवा के दायरे में नहीं आता है। आयतुल्ला बहेश्ती जो चीफ जस्टिस गुजरे हैं ईरान के, ये जब जर्मन गए थे पढ़ने के लिए, कौम में तालीम हासिल करने के बाद जर्मन गए थे डिग्री हासिल करने के लिए, तो वो अपने एक दोस्त के साथ ड्राइव के लिए निकले, तो कोई पुलिस वाला नहीं था, रात का अंधेरा था, तो आपके दोस्त ने एक ट्रैफिक लाइट के कानून को तोड़ दिया, जहाँ उसे रुकना चाहिए तो रुकना नहीं, वो आगे निकल गया। अगर बहेश्ती ने कहा तुम क्या कर रहे हो, तुमने कानून तोड़ दिया, पूरी तौजे चाहता हूँ मेरे अजीजों, इंशाल्लाह जमात के कानून भी इसी तरह से हमारे सामने होंगे, मस्जिद के कानून भी इसी तरह से हमारे सामने होंगे। बात चीज़ों को मुमकिन हमें पसंद ना करूं, लेकिन कानून के दायरे में अगर चीज़ों को ले आएंगे मेरा भी फायदा होगा आपका भी फायदा होगा। तो आगा बहेश्ती ने कहा तुम क्या कर रहे हो, ये कानून तोड़ दिया तुमने। उसने कहा आगा बहेश्ती को ताना देते हुए, अरे आप तो इस गवर्नमेंट को मानते ही नहीं, आप तो यहाँ की गवर्नमेंट को मानते ही नहीं, आप तो फिर कानून का क्या पास रखना है, क्या लिहाज रखना है कानून का, गवर्नमेंट को मानते ही नहीं है। आगा बहेश्ती ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा है मेरे अजीजों, बड़े लोग वाकई बड़े जुमले कहे जाते हैं। आगा बहेश्ती ने कहा मैं निजाम का खिलाफ हूं, नज्म का खिलाफ नहीं। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बात पहुंची, ट्रांसलेट कर दूं, मैं गवर्नमेंट का मुखालिफ हूं, सिस्टम का नहीं, मैं लॉ का मुखालिफ नहीं हूं, ये जो सिस्टम है सिस्टम को फॉलो करना है, मैं रह रहा हूं जर्मन में, इसका मतलब है कि सारे कानून तोड़ दो, और सारे कानून तोड़ दो तो इंसान की जिंदगी जंगल की जिंदगी बन जाती है।
कानून को तोड़ते चले जाएं, जंगल की ज़िंदगी बन जाती है। इमाम खुमैनी अलैहिर्रहमान ने जब अक़वामे मुत्तहिदा में यूएनओ में रेजोल्यूशंस पास होते रहे, इसराइल के खिलाफ रेजोल्यूशंस पास होते, कितने रेजोल्यूशंस पास हुए, तोड़ दिए गए, पास हुए, तोड़, कोई वीटो कर रहा है, कोई तोड़ रहा है, कोई अमल कर रहा है, तो आपने कहा तो ये तो कानून नहीं है, ये यूएनओ नहीं है, ये जंगल का कानून है। जहाँ पर कानून पर अमल नहीं होता, उसका पास नहीं किया जाता, फिर कानून बनाने का फ़ायदा क्या? कितने कानून को तोड़ दिया गया, कितने कानून को तोड़ दिया गया। नज़ीर अकबर इलाहाबादी मशहूर शायर गुजरे जो मजाकिया शेर कहते थे, तो वो कहते हैं कि रेजोल्यूशन की बातें हैं, रेजोल्यूशंस पास होते हैं ना, रेजोल्यूशन की बातें हैं मगर उसका असर गायब, उसका असर ही नहीं आता। रेजोल्यूशन की बातें हैं मगर उसका असर गायब, प्लेटों की सदा आती है पर खाना नहीं आता। ये रेजोल्यूशन पे जो जिस कानून पर अमल ना किया जाए तो उस प्लेट की आवाज़ है, जो चम्मच लेंगे आप, स्पून लेंगे, प्लेट पे मारते रहेंगे, टक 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 आवाज मारते रहेंगे, रेजोल्यूशन पास हो रहा है, मगर खाना ना आए, वो ऐसे ही है जैसे रेजोल्यूशन पर अमल ना हो। खाली प्लेट रखकर इंसान क्या करेगा, खाली प्लेट की तरह अगर इंसान कानून पर अमल ना करे, प्लेटों की सदा आती है पर खाना नहीं आता। उसके बाद का शेर भी है, अगर आप इजाजत दे तो कह देता हूँ आहिस्ता से, सब मिलकर सलवार पढ़िए, मोहम्मद वाले आहिस्ता से बोल दूं, रेजोल्यूशन की बातें हैं मगर उसका असर गायब, प्लेटों की सदा आती है पर खाना नहीं आता। खुदा का शुक्र है बीवी मियां दोनों मुहज्जब हैं, सिविलाइज्ड हैं, खुदा का शुक्र है बीवी मियां दोनों मुहज्जब हैं, इन्हें पर्दा नहीं आता, उन्हें गुस्सा नहीं आता। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले, तक्वा इलाही यानी क्या, तक्वा इलाही यानी मुकम्मल अपने आप को कानून के दायरे में ले आना, वही कानून ऐसा जो अल्लाह मद्देनजर हो, अगर वो हो तो इंसान कभी कानून नहीं तोड़ेगा, ना घर के अंदर ना घर के बाहर, ना लोगों के दरमियान, ना तन्हाई में, इंसान कानून को ब्रेक नहीं करेगा, इंसान कानून को तोड़ेगा नहीं। ये तक्वा का दरहकीकत असल माना यही है जो आज की दुनिया में हमें ये माना नज़र आता है। जो आमतौर पर मैंने पहली मर्तबा जब मैं यहाँ पर आया तो पहला खुतबा मैंने शेख अली दीना का जब मैंने सुना, तो उन्होंने जो तक्वा की डेफिनेशन बयान की हमारे सामने, तक्वा को पॉलिटिकल सिनेरियो में ले आए और सियासत के दायरे में लेकर तक्वा की उन्होंने डेफिनेशन बयान की है, वाकई मुझे पहली मर्तबा ताज्जुब हुआ कि हकीकी माना में हम तक्वा को एक्सपैंड कर सकते हैं, तक्वा के माना को सिर्फ ये नहीं कि तक्वा यानी मस्जिद तक महदूद रहे, उसको हम और बुलंद मैदान में ले जा सकते हैं। जो आज की दुनिया में हो रहा है, लोग उस पर अमल नहीं कर रहे हैं, जो कानून अच्छा है, हकीकत में तक्वा का माना वही है जो कुरान बयान करना चाहता है। वरना यूसुफ के किस्से में आप इजिप्ट के मिस्र के आप हाकिम बन गए, अमीन बन गए, वजीर बन गए, एट द एंड परवरदिगार आलम कहता है क्यों यूसुफ यहां तक पहुंच गए, पॉलिटिकल चेंज है, पॉलिटिकल पोजीशन है, मिनिस्टर बने हजरत यूसुफ, उसके एंड में परवरदिगार कहता है पता है हजरत यूसुफ यहां तक कैसे पहुंच गए, दो सिफतों की तरफ अल्लाह इशारा करता है, एक सब्र, दूसरे तक्वा, क्योंकि वो पाक थे, काबिल थे, उनके अंदर वो चीज मौजूद थी कि वो हाकिम बन सके, वो हाकिम बन गए। तो हकीकत में आप तक्वा के माना को हम एक्सपैंड कर सकते हैं। दूसरा रुख था हमारा कि पहला ये कि इंसान कोशिश करे कि तक्वा के माना और मफहूम को समझे, अपने आप को कानून के दायरे में ले आए, और क्रिटेरिया जो फजीलत का है वो तक्वा है, और तीसरा ये कि बसीरत तक्वा इलाही का नतीजा ये कि तक्वा हमारे दिल की आंखों को खोल देता है। अल्लाह का डर इंसान को न तन्हा निडर बनाता है बल्कि दिल की आंखों को खोल देता है। इंसान दिल की आंखों से चीज़ों को देखने लगता है, उसे पता चल जाता है हक क्या है, बातिल क्या है, उसे पता चल जाता है ट्रुथ क्या है, उसे पता चल जाता है लाइट क्या है, ये दिल की आंखें खुल जाती हैं। इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकाना, कभी कभार कुरान कहता है हम रास्ते खोल देंगे, मखरजा, परेशानियाँ हैं, मुसीबतें हैं, बीमारियाँ हैं, अपने आप को अल्लाह से कनेक्ट करो, इसलिए कि अल्लाह तुम्हारे लिए रास्ते खोल देगा, रिस्क अता करेगा, और वहीं पर परवरदिगार आलम कह रहा है फुरकाना, हम तुम्हारे अंदर शऊर अता करेंगे, तुम्हारे अंदर शऊर अता करेंगे। शऊर यानी क्या, तुम समझ जाओगे हक का रास्ता कौन सा है, बातिल का रास्ता कौन सा है। कि क्यों हमारे इमामों ने लोगों को बुलाया हमारी तरफ आओ, जब है तो मुझे शऊर मिलेगा, क्या मिलेगा इमामों के साथ चलने के लिए, आखिरत में जन्नत मिलेगी, शफात मिलेगी, यकीन रखिएगा इन चीज़ों पर। लेकिन दुनिया में जो इमाम के साथ चलते हैं उनको शऊर मिलता है, उनको सही सोच मिल जाती है, वो जान जाते हैं हक क्या है, बातिल क्या है।
वो जान जाते हैं नूर क्या है जुलमत क्या। इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम मखरजा, आंखें बंद भी हो जाए, आंखों को दिखाई भी ना दे, तब भी उनका दिल गवाही देता है हक क्या है बातिल क्या है। कहते हैं पांचवें इमाम मस्जिद में तशरीफ फरमा थे, एक नाबीना शख्स ब्लाइंड इंसान मस्जिद में दाखिल हुआ, तो वो एक इंसान दाखिल हुआ, नॉर्मल इंसान जिसके पास आंखें मौजूद थी, मस्जिद में दाखिल हुआ। दाखिल होने के बाद वो पांचवें इमाम को ढूंढ रहा था कि पांचवें इमाम कहाँ पर हैं। सादगी थी हमारे इमामों की, सिंप्लिसिटी थी, जब चार लोगों के दरमियान वो बैठते तो कोई पहचान नहीं पाता था कि यहाँ इमाम कौन है या नबी कौन है। आखिरी नबी की सीरत में है कि जब आप साहब के दरमियान आप बैठते थे, जो बाहर से नया आदमी आता वो पहचान नहीं पाता था इसमें नबी कौन है या नबी कौन है। ये सादगी थी हमारे इमामों की और आइमा थार और अनबिया अलैहिस्सलाम की। उसे पूछने लगा कि यहाँ इमाम कहाँ पर हैं, तो नाबीना शख्स मस्जिद में खड़ा हुआ था जो ब्लाइंड था, उसने कहा कि मेहराब के करीब हैं। उसने कहा कि इमाम मेहराब के करीब हैं। लोगों ने पूछा तुम्हारी तो आंखें नहीं, तुम्हें कैसे पता चला इमाम मेहराब के करीब हैं? तो नाबीना इंसान ने कहा जब दिल में मारिफत आ जाती है तो जाहिरी आंखों से दिखाई दे या ना दे, दिल की आंखें गवाही दे, दिल की आंखें गवाही, इंसान समझ जाता है। या इमाम ने का, इमाम का लफ्ज़ चाहने वालों के लिए, इमाम के लिए है, इंसान अपने दिल की आंखों से इमाम को देख सकता है। इमाम ने एक चाहने वाले के लिए भी कहा है, मेरे अजीज़ों ये मकाम देखिएगा, करबला हमें क्या बनाती है, अपने असहाब बनाती है, अपने अंसार बनाती है करबला। और इंसान इस कश्ती में सवार हो जाए, इमाम खुतबा दे रहे थे या दर्स दे रहे थे असहाब के दरमियान बैठ कर, दर्स देते देते इमाम रुक गए, असहाब ने पूछा मौला बात को आगे बढ़ाइए, बस असहाब वाकयन तशना थे इल्म के, वाकयन तशना थे, मौला बात को आगे बढ़ाइए। इमाम ने फरमाया थोड़ी देर सब्र कर लेते हैं, मेरा एक सहाबी अभी घर से निकला है, वो पहुंच जाए तो हम फिर दर्स आगे बढ़ाएंगे। इमाम ने उस सहाबी की खुशबू का एहसास किया, पता है था वो कौन सा सहाबी था? वो सहाबी थे हजरत हुजर बिन अद्दी। इमाम फरमाते वो घर से निकल, यानी जो ही हुजर बिन अद्दी मौला से मिलने के लिए घर से निकले, इमाम ने खुशबू का एहसास कर लिया कि मेरा चाहने वाला घर से निकल चुका है, वो मस्जिद में आ जाए तो फिर दर्स आगे बढ़ाएंगे। मेरे अजीज़ों जब दिल की आंखें खुल जाती हैं, इंसान तक़वा इलाही की साए में आ जाता है, परवरदिगार आलम ना तो ना उसके लिए रास्ते खोल देता है बल्कि वो फुरकान की मंजिल तक पहुंच जाता है, पहचान लेता है हक क्या है बातिल क्या है। जब पहचान लेगा तो वो कभी भी हक के रास्ते को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता है। और हर इंसान के दूसरे आमाल आयात है, आप बेनिफिट्स ऑफ तकवा अगर आप कुरान मजीद में सर्च करेंगे आयतों को, कई आयतें हमारे पास ऐसी हैं जो ये बताती हैं कि तकवा का फ़ायदा क्या, तकवा की फजीलतें क्या हैं। मैं एक आयत का टुकड़ा आपकी खिदमत में पेश कर दूँ। हम जो भी काम अंजाम देते हैं अपनी ज़िंदगी में, चैरिटी करते हों, इबादत करते हों, खिदमत करते हों, सर्विस प्रोवाइड करते हों, वॉलंटियरी करते हों, जो भी काम हम करते हैं अगर वो तकवा के साए में आ जाए, वो काम तकवा के साए ही में कबूल होता है। इन्नमा यतक़ब्बलल्लाहु मिनल मुत्तकीन, परवरदिगार आमाल कबूल करता ही उन लोगों से है जो काम अल्लाह के लिए अंजाम देते। जो भी हमारी ज़िंदगी का काम हो, हर कदम अल्लाह के लिए, कोई तारीफ़ करे या ना करे, कोई रिवार्ड दे या ना दे, कोई शुक्रिया अदा करे या ना करे, कोई जगह दे या ना दे, कोई बुलाए या ना बुलाए, कोई इनविटेशन भेजे या ना भेजे, कोई सलाम करे या ना करे, इंसान अगर अल्लाह के लिए काम करता चला जाएगा, परवरदिगार आलम उसके काम को इतना बुलंद कर दिया कर देगा कि सारी दुनिया की ताकत भी उस काम को नीचे नहीं ला सकती। इमाम ने अपने कामों को अल्लाह के लिए, परवरदिगार तू देख रहा है तो मैं काम अंजाम दे रहा हूँ, तू आइनिल्लाह, पर इमाम हुसैन ने जो जुमला इस्तेमाल किया, परवरदिगार मेरा कयाम तेरी आंखों के नीचे, तेरी आंखों के साए में है, तेरी दीद के साए में है, जो कुछ मैं काम कर रहा हूँ बे आइनिल्लाह, अल्लाह देख रहा है मैं काम कर रहा हूँ, मैंने अपने बच्चों को यतीम कर डाला इसलिए कि तू देख रहा है, तेरे हुक्म की पाबंदी है, मैंने कयाम के अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया इसलिए कि तू देख रहा है, रिदन बे कदा ही व तस्लीमन ले हमरे, कुर्बान जाए हमारी जाने इस इमाम बुज़ुर्ग पर जिसने ऐसा अजीम इनकलाब बरपा कर दिया, आज भी ये इनकलाब जारी है।
आज भी यह इनकलाब जारी है। किसी आलिम दीन की मैं तकरीर सुन रहा था, उसने मिसाल दी है कि गदीर की मिसाल यानी एक एयरपोर्ट की मिसाल है। जब इंसान एयरपोर्ट जाता है तो गदीर यानी एयरपोर्ट में दाखिल होना, बस उसके बाद इंसान फ़्लाइट में बैठ जाता है, करवला यानी उस फ्लाइट में बैठना है। तो जो लोग आए हैं इस साल माह अदा में, वो लोग गदीर से लेकर करबला तक पहुँचे, आज़ादारी की फ़्लाइट में वो सवार हुए हैं। हमें वहाँ लैंड होना है जिसे हम ज़हूर इमाम ज़माना कहते हैं। हमें ज़हूर तक मुत्तसिल करने वाली फ़्लाइट का नाम है आज़ादारी या करबला। यानी मुसलसल हम सफ़र में हैं, मुसलसल ट्रैवलिंग कर रहे हैं, मुसलसल आगे बढ़ रहे हैं ताकि हमारा कनेक्शन जो है वो करबला से हो जाए। अशरे उला में आप लोगों ने हाज़िरी दी, आप लोगों का शुक्रिया, आप लोगों की हिम्मत का, आप लोगों के हौसले का। आपने विवाही इबादत अंजाम दी है अहले बैत के लिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम को बढ़ाने के लिए, आपके मैसेज को दुनिया तक पहुंचाने के लिए। हम क्या दुआएं दे सकती हैं, दे सकते हैं कि मौला शहज़ादी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने आपके लिए, हमारे लिए, सब के लिए दुआएं दी। परवरदिगार इनके बच्चों को सलामत रखे, दीन मुबीन इस्लाम पर साबित कदम रखे, और इसी तरह से फ़र्श अज़ा की रौनक को, फ़र्श अज़ा की बरकतों को आगे बढ़ाते जाइएगा। बस हमारा काम ये है कि हमने जिस तरह अमानत को लिया अपने माँ बाप से, बनवान अमानत, बनवान ट्रस्टवर्थीनेस, उसको ले और फिर अपने नेक्स्ट जनरेशन तक पहुँचा दें। अपने छोटे छोटे बच्चों तक कहें कि हमने लिया था और तुम तक पहुँचा दिया, और एक वसीयत करते हुए चले जाएं, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम एक और जनरेशन तक इसको पहुँचा। इसी तरह आज़ादारी बढ़ी है, इसी तरह सिलसिला बढ़ा है इंशाअल्लाह। परवरदिगार आलम बतुफ़ैल चहरदा मासूमीन अलैहिस्सलाम हमारी इस इबादत को कबूल करे, हमारे आमाल से शहज़ादी कौनैन को राज़ी करे, और इमाम इस बदले में रिवार्ड के तौर पर परवरदिगार आलम इमाम ज़माना के दहूर में ताजील फरमाए। सब का शुक्रिया जिन्होंने बड़े पैमाने पर काम किया, जिन्होंने छोटे पैमाने पर काम किया। लेकिन मैं यहाँ पर यह भी कह दूँ, अगर मुझसे बहुत गलतियाँ होती हैं, मिंबर पर बैठता हूँ तो बहुत चिल्लाता हूँ, अब आप हजरात से दस पस्ता गुजारिश है, इंशाल्लाह छोटी मोटी गलतियाँ, छोटी भी हो मोटी भी हो, जोर छोटी पे नहीं है, मोटी पर भी है, तो इंशाल्लाह आप लोग, दिल बड़ा है आप लोगों का, जिस तरह मजमा बड़ा है, इमाम बरगा बड़ा है, दिल भी बड़ा है, तो इंशाल्लाह आप हजरात इस हकीर फ़कीर को भी माफ़ कर देंगे परवरदिगार आलम, हमारी मेहनतों को भी परवरदिगार एक जगह अता करें परवरदिगार आलम, कि हम अहले बैत की खिदमत में कह सकें शहज़ादी हमने कुछ नहीं किया लेकिन थोड़ी देर आपके बेटे की याद में हम लोग बैठे रहे, थोड़ी देर बैठे रहे, वो एक देर और कुछ वक्त हमारा कबूल हो जाए, हमारी कामयाबी के लिए बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। आयतुल्ला बुरुजर्दी कहते हैं, मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब में जन्नत के बाहर दो लाइन लगी हुई थी, दो सफ़ लगी हुई थी, एक सफ़ थी उलमा की, तुल्लाब की, और दूसरी सफ़ थी अज़ादारों की, फर्शेज़ा बिछाने वालों की। और मैंने देखा कि जो उलमा की लाइन थी वो आहिस्ता आहिस्ता जन्नत में जा रही थी, तो उनको रोका जाता था, उनको पूछा जाता था, तुमने क्या किया, क्या पैगाम पहुंचाया, किस तरह पैगाम पहुंचाया। लेकिन मैं देख रहा था कि आज़ादारों की जो लाइन है जन्नत की, वो जल्दी जल्दी जन्नत में दाखिल हो रही है। मैंने एक फरिश्ते को करीब बुलाया, वो तो बर आलिम दीन है, मरजे तकलीद है, रमा बुरुजर्दी, उनके वाक़यात में लिखा हुआ है। मैंने फरिश्ते को करीब बुलाया, पूछा ये लाइन इतनी आहिस्ता वो लाइन क्यों इतनी तेज़ी से जा रही है जन्नत में। उस फरिश्ते ने कहा ये आज़ादारों की लाइन है। कहा जल्दी क्यों? कहा ये हुसैन की माँ का मरहला है, ये हुसैन की माँ जिम्मेदार है। बुरुजर्दी कहते हैं अरे मैंने भी तो आज़ादारी की है, मैं भी आज़ादार रहा, मैं खिदमत की है, इल्म के दायरे में खिदमत करता रहा, लेकिन मैं भी तो आज़ादार रहा, मैं भी तो मातमी दस्तों के साथ चलता रहा, मैं भी तो फर्शे अज़ा पर बैठता रहा। अल्लामा बुरुजर्दी कहते हैं मैं उस लाइन से निकला, उस लाइन में खड़ा हो गया जहाँ आज़ादारों की लाइन थी। मेरे अजीज़ों ये इबादत कम नहीं है, ये इबादत कम नहीं है। ये तो अगले बरस हम हैं और ये मातम है, ये तमन्ना नहीं है, सिर्फ आरजू है कि परवरदिगार हमें बाकी रख कि हम मातम फिर करेंगे, फिर हुसैन का मातम उसी शान से बल्कि बेहतर अंदाज में करेंगे जिस तरह हमने इस साल किया है। और दुआ करते हुए जाइए उन लोगों के लिए जो लोग
मातम करते हैं लेकिन दुनिया उनको परेशान कर रही है। जैसे खबर मिली है सऊदी अरब में हमला किया, अटैक किया, इमाम बरगाह में कुछ लोगों को शहीद कर दिया गया, नाइजीरिया में कुछ लोगों को शहीद कर दिया गया। उनका जुर्म कुछ भी नहीं था, उन्होंने हाथ में असलाह नहीं लिया हुआ था, फिर सिर्फ उनकी ज़बान पर एक नाम था जो मज़लूमियत का आईना है, वो नाम हुसैन है। उनकी ज़बान पर एक ही स्लोगन था, लब्बैक या हुसैन। उस स्लोगन के बदले में उन पर गोलियां चलाई गई, उनको मार दिया गया, उनको ज़ख्मी कर दिया गया। बस उनको तसव्वुर में लाइए तो फिर इंसान की ज़िंदगी आज़ादारी के साए में ज़्यादा से ज़्यादा गुजरेगी। हम आज़ादार हैं लेकिन मेरे अजीज़ों, ठंडी छाँव में बैठकर सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, जब हम चाहे आज़ादारी बर्पा कर सकते हैं, जिस वक्त चाहे फर्श आज़ा बिछा सकते हैं, कोई रोक नहीं सकता, कोई पाबंदी नहीं है। ज़रा उन अहले बैत की तरफ ले जाइए अपने तसव्वुरात को, जो आज़ादारी बर्पा करना चाहते हैं, कोई रुखसार पर तमाचा लगा रहा, कोई पुश्त पर ताजियाना मारता, अरे हुसैन पर रोने तो दो, ये बाप की बेटी है, सकीना है, आंसू बहाना चाहती है, तुम बहाने नहीं देते। ये मातम करना चाहते तो मातम करने नहीं देते। इसलिए अल्लामा काशिफुल गिता ने कहा, उन पर रोज इन्हें रुला रुला कर शहीद किया गया और उन पर भी रोज इन्हें रोने नहीं दिया गया। अरे हुसैन पर आंसू बहाओ, अकबर के जनाजे पर जालिमों ने रुलाया, अब्बास के जनाजे पर रुलाया, रुला रुला कर शहीद कर दिया और उस पर भी रोज इनको रोने नहीं दिया गया। रोना चाहते थे, रोने नहीं दिया गया। असरे आशूर के बाद बीवियों को रोने नहीं दिया गया। कई पुश्त पर ताजियाने, इतनी मुसीबतें थी, कदम ब कदम इंसान बैठ कर चंद आलम में आंसू भी नहीं बहा सकता था। ये करबला वाले हैं जिनको रोका गया, जिन पे पाबंदियां लगाई गईं। और ज़ैनब कुबरा ने 11 मुहर्रम की सुबह कहा था, जब ये काफिला शकूफे की तरफ जा रहा था, ज़ैनब ने कभी किसी से कुछ नहीं कहा। जब ये काफिले के गुजरने की बात आई, ज़ैनब ने शिम्र से कहा, हमें उस रास्ते से मत ले जाना जिस रास्ते पर हुसैन और शहदा के जनाजे पड़े हों। वो बहन जो हुसैन से एक लम्हा जुदा नहीं होनी चाहिए, वो बहन जो हुसैन से एक लम्हा जुदा नहीं हुई है, वो बहन कह रहे हैं वो भी उस रास्ते से ना ले जाना जहाँ शोदा के बदन पड़े हुए हो। इसलिए कि बदन की ऐसी हालत नहीं है कि छोटे छोटे बच्चे उनको देख सके, अरे वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन जालिमों ने हुक्म दिया, उसी रास्ते से ले जाओ जहाँ शोदा के बदन पड़े हुए हो। काफिला वहां पहुंचा, जाओ का बदन था, जो अकबर का लाशा था। एक मर्तबा ज़ैनब ने भाई के लाशे को देखा, बाज़ रिवायतों में ज़ैनब ने अपने आप को ऊंट से गिराया, कोहनियों के बल चलती हुई गई, अपनी कोहनियों से हुसैन के लाशे पर पड़े हुए पत्थरों को हटाया और हटाने के बाद एक जुमला कहा, कहा भैया क्या तुम ही हुसैन हो? भैया क्या तुम ही हुसैन हो? इतने जख्म थे बदन पर, हुसैन का बदन पहचाना नहीं जा सका, क्या तुम ही हुसैन हो? ज़ैनब ने खिताब किया हुसैन से, मदीने का रुख किया, नाना सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, ऐ नाना तुम पर अल्लाह का दुरूद और सलाम हो, आइए आइए इस हुसैन को देखिए, जिस हुसैन को आपने मदीने में देखा था उसके बदन पे सर था, इस हुसैन को देखिए तन पे सर नहीं है, जिस हुसैन को आपने अपने कंधों पर बिठाया था उसका बदन सालिम था, इस हुसैन को देखिए बदन जगह जगह से जख्मी है। या रसूल अल्लाह, ये वो बदन है जो खून से भरा हुआ है और ये वो बदन है जिसके आजा कटे हुए हैं, किसी ने कमर बंद के लिए हाथ को काट दिया। मुरम्मल अल बिदमा मुकत्ता अल आदा,
खून से भरा हुआ हुसैन है, बदन के आजा कटे हुए हैं। ज़ैनब ने दश्त करबला में मरसिया पड़ा, एक मर्तबा ज़ैनब की निगाह सैयद सज्जाद पर पड़ी। करीब गई, सैयद सज्जाद को हिलाया, बेटा ये क्या कर रहे हो, चेहरा जर्द हो चुका है। करीब था कि रूह परवाज हो जाती, मर्दों में सिवाय तुम्हारे हमारा कोई नहीं है। अरे बेटा सब्र करो। एक मर्तबा सैयद सज्जाद ने कहा, बुबी अम्मा जिसका जवान बेटा जिंदा हो, बाप का लाशा बेगोरो कपल बनाओ बदल खूस। سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر اللهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. کئی مومنین نے التماس دعا کا ہے، بیمار ہیں نائجیریا میں، حجاز میں اور دوسرے علاقوں میں، دنیا کے گوشے گوشے میں لوگ بیمار ہیں، زخمی ہیں، اور اس شہر میں بھی کئی لوگ بیمار ہیں، اور کئی لوگوں نے دوسرے ملکوں سے فون کیا ہے کہ وہ بیمار ہیں. آپ تو دعا کی درخواست کی گئی ہے، تو آپ حضرات سے گزارش ہے ایک صلوات کے ساتھ پانچ مرتبہ اما یجیب کی تلاوت کریں. پروردگار عالم اہل بیت کے صدقے میں ہر بیمار کو شفائے عاجل و کامل عطا فرمائے، اور آنے والی بیماریوں سے ہر ایک کو محفوظ رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه، اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم صل على محمد.